यहाँ ये लड़की अपने भाई को मोबाइल में सैंडल की फोटो दिखा के कहती है कि क्या तुम मेरे लिए ऐसे ला सकते हो। तभी इसका भाई इसको डांट कर चला जाता है और ये सब इसकी बहन देख लेती है और कहती है तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए ऐसे ही ला के दूंगी। फिर वो एक लकड़ी का टुकड़ा लेती है और उस पर पेंटिंग करना शुरू कर देती है। लेकिन दोस्तों अभी आपको ये कोई पेंटिंग लग रहा होगा, लेकिन थोड़ी देर रुक जाओ, कुछ कमाल होने वाला है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। वैसे अगर आपकी समझ में आ रहा है ये क्या बना रही है तो जल्दी से कमेंट करके बताओ। और हाँ, जब तक ये अपनी कलाकारी दिखाती है आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अरे हाँ दोस्तों, मेरी समझ में आ गया, ये तो अपनी बहन के लिए एक सैंडल बना रही थी। लग रहे हैं ना शानदार, जिसे ले जाकर ये अपनी बहन को देती है और वो खुश हो जाती है।